हेलो दोस्तों, की हाल चाल? दोस्तों, सब तो पहला तुहाडा बहुत बहुत धन्नवाद जी, थैंक यू वेरी मच जो तुसी इस चैनल दे पहले व्लॉग्स नू काफ़ी प्यार दिता ते इस चैनल नू काफ़ी तुसी सपोर्ट कर रहे हो ते उहदे वास्ते तुहानू मैं दिलों धन्नवाद कहना चाहुंदा जी। ते दोस्तों, सब तो जो पहला इस चैनल दा व्लॉग सीगा श्री करतारपुर साहब पाकिस्तान विजिट करन दा, ते दोस्तों उस तो बाद काफ़ी दोस्तों ने मैनू मैसेज करके उसकी फुल डिटेल दसन वास्ते कहा कि पाकिस्तान श्री करतारपुर साहब जाने वास्ते किहड़े किहड़े डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड हैगे जी, तो किदां आपां रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं, तो किदां आपां विजिट करने वास्ते उसकी फुल डिटेल दसी जाए, कितनी फीस लगती है, कित्थे आपां फीस पे करनी हुंदी है, उस बारे सारी फुल डिटेल दसी जाए। तो दोस्तों, अज मैं सोचा कि तुहानू सारे दोस्तों इस बारे पूरी जानकारी एक वीडियो दे राही दी जाए, तो इस करके दोस्तों अज मैं श्री करतारपुर साहब जाने वास्ते पूरी डिटेल किहड़े किहड़े डॉक्यूमेंट तुहानू चाहिए आ इस वीडियो में दसांगा जी। तो चलो दोस्तों शुरू करते हैं जी। हाँ जी, सत श्री अकाल जी दोस्तों, वेलकम है जी ਤੁਹਾਡਾ इस ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਤੇ ਦੋਸਤੋ, ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੂਰੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦੇਵਾਂਗੇ ਕਿ ਸ਼੍ਰੀ ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਜਾਣ ਵਾਸਤੇ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਡਾਕੂਮੈਂਟਸ ਤੁਹਾਨੂੰ ਚਾਹੀਦੇ ਹਨ, ਤੇ ਕਿੰਨੀ ਫੀਸ ਪੇ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਤੇ ਕਿੱਥੇ ਆਪਾਂ ਫੀਸ ਪੇ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਤੇ ਉੱਥੇ ਕੀ ਕਰਨਾ ਹੈ ਤੇ ਕੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੂਰੀ ਆਪਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦੇਵਾਂਗੇ। ਤੇ ਦੋਸਤੋ, ਇਸ ਦੇ ਲਈ ਬਣੇ ਰਹੋ ਜੀ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਨਾਲ, ਤੇ ਪੂਰੀ ਵੀਡੀਓ ਜ਼ਰੂਰ ਦੇਖੋ ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਮਿਲ ਸਕੇ। ਦੋਸਤੋ, ਆਪਾਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਸ਼੍ਰੀ ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਜਾਣ ਵਾਸਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਡਾਕੂਮੈਂਟਸ ਰਿਕੁਆਇਰਡ ਹਨ। ਅਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਦੋਸਤੋ ਆਪਣਾ ਆ ਜਾਂਦਾ ਜੀ ਪਾਸਪੋਰਟ। ਪਾਸਪੋਰਟ ਦੋਸਤੋ ਤੁਹਾਡਾ ਵੈਲਿਡ ਪਾਸਪੋਰਟ ਚਾਹੀਦਾ ਜੀ, ਐਕਸਪਾਇਰ ਪਾਸਪੋਰਟ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਮੇਰੇ ਕਾਫੀ ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ, ਕਾਫੀ ਜੋ ਇੰਡੀਅਨ ਸੰਗਤ ਹੈਗੀ ਆ ਜੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਵਹਿਮ ਹੈਗਾ ਜੀ, ਜਾਂ ਡਰ ਕਹਿ ਲਓ ਕਿ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਸ਼੍ਰੀ ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹੀਏ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਵਿਜ਼ਿਟ ਕਰ ਲਓ, ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਉੱਥੇ ਦਰਸ਼ਨ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਡਰ ਹੁੰਦਾ ਜੀ, ਜੋ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਉਹ ਦੱਸਦੇ ਆ ਕਿ ਨਹੀਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਐਂਟਰ ਕਰਾਂਗੇ ਅਤੇ ਉਹ ਸਟੈਂਪ ਲਾ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 'ਚ ਆਪਣਾ ਕੋਈ ਵੀਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ। ਦੋਸਤੋ, ਇਹ ਬਿਲਕੁਲ ਗਲਤ ਗੱਲ ਆ ਜੀ। ਜੇ ਆਪਾਂ ਵੀਜ਼ਾ ਲਗਵਾ ਕੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਕੰਟਰੀ ਦੇ ਪੂਰਾ ਅੰਦਰ ਤੱਕ ਜਾਵਾਂਗੇ, ਫਿਰ ਆਪਣੀ ਰਜਿਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਫਿਰ ਆਪਣੇ ਸਟੈਂਪ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਜੀ ਪਾਸਪੋਰਟ ਦੇ ਉੱਪਰ। ਜੋ ਸ਼੍ਰੀ ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਵਿਜ਼ਿਟ ਕਰਨਾ ਹੁੰਦਾ ਜੀ, ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਸਟੈਂਪ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੀ, ਕੋਈ ਵੀਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ, ਰਜਿਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆ ਉਹ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜੀ, ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਪਾਸਪੋਰਟ ਆਪਣਾ ਐਜ਼ ਏ ਆਈ ਡੀ ਪਰੂਫ ਆਪਣਾ ਮੰਗਦੇ ਆ ਜੀ, ਕਿ ਆਧਾਰ ਕਾਰਡ ਵਗੈਰਾ ਜਿਹੜੇ, ਤਾਂ ਉਹ ਚਲੋ ਜਿੱਦਾਂ ਮਰਜ਼ੀ ਬਣ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਪਾਸਪੋਰਟ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਜੀ ਉਹ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਆਈ ਡੀ ਹੈ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਉਹ ਆਈ ਡੀ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਆਪਣਾ ਇੰਡੀਅਨ ਪਾਸਪੋਰਟ ਸਕੈਨ ਕਰਕੇ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਰੱਖਦੇ ਆ। ਅਤੇ ਦੋਸਤੋ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਹ ਬਿਲਕੁਲ ਡਰ ਆਪਣੇ ਮਨੋਂ ਕੱਢ ਦਿਉ ਕਿ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਸ਼੍ਰੀ ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਵਿਜ਼ਿਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਕੋਈ ਸਟੈਂਪ ਵਗੈਰਾ ਲੱਗਦੀ ਹੈ, ਜਾਂ ਫਿਊਚਰ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਦੂਸਰੀ ਕੰਟਰੀ ਵੀਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਦੇਊਗੀ, ਇਹ ਬਿਲਕੁਲ ਗਲਤ ਹੈ ਜੀ। ਤੁਸੀਂ ਬੇਝਿਜਕ ਸ਼੍ਰੀ ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਿਜ਼ਿਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਅਤੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਜੀ ਸ਼੍ਰੀ ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ। ਅਤੇ ਦੋਸਤੋ, ਦੂਸਰਾ ਜੋ ਡਾਕੂਮੈਂਟ ਮੇਨ ਸ਼੍ਰੀ ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਜਾਣ ਵਾਸਤੇ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਜੀ, ਉਹ ਹੈਗਾ ਜੀ ਈ ਟੀ ਏ। ਵੈਬਸਾਈਟ ਦਾ ਲਿੰਕ ਮੈਂ ਡਿਸਕ੍ਰਿਪਸ਼ਨ ਬੋਕਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂਸ਼ਨ ਕਰ ਦੂੰਗਾ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਜਾ ਕੇ ਆਪਣੇ ਰਜਿਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਕਰਵਾ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਅਤੇ ਜੇਕਰ ਰਜਿਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਕਰਨ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਔਖਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਕਮੈਂਟ ਵਿੱਚ ਦੱਸ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੂਰੀ ਰਜਿਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਕਰਕੇ ਉਸਦੀ ਵੀਡੀਓ ਇੱਕ ਅਲੱਗ ਤੋਂ ਅਪਲੋਡ ਕਰ ਦੇਵਾਂਗਾ। ਅਤੇ ਦੋਸਤੋ, ਸੈਕਿੰਡ ਜੋ ਮੇਨ ਡਾਕੂਮੈਂਟ ਹੈਗਾ ਜੀ ਸ਼੍ਰੀ ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਵਿਜ਼ਿਟ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ, ਉਹ ਹੈਗਾ ਜੀ ਈ ਟੀ ਏ। ਉਸਦੀ ਫੁੱਲ ਫੋਰਮ ਦੋਸਤੋ ਹੈਗੀ ਜੀ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਨਿਕ ਟਰੈਵਲ ਆਥੋਰਾਈਜੇਸ਼ਨ, ਜਾਂ ਈ ਰਜਿਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਜਾਂ ਈ ਵੀਜ਼ਾ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਅਤੇ ਉਹ ਆਪਾਂ ਘਰ ਬੈਠੇ ਈ ਟੀ ਏ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਕੇ ਅਤੇ ਸ਼੍ਰੀ ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਵਿਜ਼ਿਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਜੀ। ਅਤੇ ਦੋਸਤੋ, ਥਰਡ ਜਿਹੜਾ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਡਾਕੂਮੈਂਟ ਹੈਗਾ ਜੀ ਸ਼੍ਰੀ ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਵਿਜ਼ਿਟ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ, ਉਹ ਹੈਗਾ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ COVID-19 ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਵੈਕਸੀਨੇਸ਼ਨ ਦੇ ਸਰਟੀਫਿਕੇਟ ਤੋਂ ਹੀ ਆਪਣਾ ਪ੍ਰਿੰਟ ਕਢਵਾ ਕੇ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣੇ ਜੀ। ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਕਾਫੀ ਜਗ੍ਹਾ 6-7 ਜਗ੍ਹਾ ਤੁਹਾਡੇ ਚੈੱਕ ਹੋਣਗੇ, ਅਤੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਦਾ ਸਾਹਮਣਾ ਕਰਨਾ ਪੈ ਸਕਦਾ ਜੀ। ਅਤੇ ਦੋਸਤੋ, ਫੋਰਥ ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਦੇ ਟਾਈਮ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਜਿਹੜਾ ਦੋਸਤੋ
डॉक्यूमेंट हैगा जी पासपोर्ट ते ईटीए तो बाद आरटीपीसीआर करोना टेस्ट उसकी रिपोर्ट तुसी दोस्तों 72 आवर्स वाली करवा के एक दिन पहला नाल जरूर लैके जानी जी। दोस्तों जो असी श्री करतारपुर साहब विजिट किया सीगा उदों सानू इन्ना ज़्यादा पता नहीं सीगा कि वह लगती ही लगती है, इस करके असी उदा ही विजिट कर लिया ते उत्थे दे ऑफिशियल जिहड़े आ सानू एक घंटा उन्होंने बिठा के रखिया। फिर जिहड़ी संगत लैके गई सी अपनी आरटीपीसीआर की रिपोर्ट वो साडे नालों पहलां चली गई ते एक घंटा सानू बिठा के उत्थे फिर रैपिड टैसट उन्होंने किया करोना का ते फिर सानू अंदर एंट्री दी। ते इस तो बाद दोस्तों कुछ दिन पहला मेरे कुछ दोस्तों ने श्री करतारपुर साहब विजिट किया, उन्हां कोल भी आरटीपीसीआर की रिपोर्ट नहीं हैगी सी पर जेडे अपने इंडियन इमीग्रेशन जिहड़ा हैगा जी टर्मीनल उत्थों दे ऑफिशियल्स ने उन्होंने बारहों ही वापस मोड़ता कि अपनी आरटीपीसीआर की रिपोर्ट लैके आओ नहीं तो तुहानू एंट्री नहीं दी जाऊगी। वो दोबारा अपने मार्केट गए तो कोई रैपिड टैसट वगैरह की रिपोर्ट लैके तो फिर नाल गए तो उन्होंने एंट्री मिली। उन्होंने इदा 3-4 घंटे वेस्ट हो गए तो दोस्तों एक दिन का ही 4 बजे तक समा मिलता तो जे आप दोबारा जाके करोना की टैसट की रिपोर्ट लैन जावे तो अद्धा दिन तो उदा बीत जाऊगा फिर तुम की उत्थे जाके दर्शन करूँगे। तो इस करके दोस्तों मैं तुहानू सुजैसट करदा जी कि आरटीपीसीआर की रिपोर्ट जरूर नाल लैके जाओ 72 आवर्स जिहड़ा हुंदा टैसट सरकारी होस्पिटल तो करवाना उतों करा लो प्राइवेट करवाना उतों करा लो ताड़ी चॉइस है जी। तो 4 यह मेन डॉक्यूमेंट दोस्तों पासपोर्ट ईटीए COVID-19 के जेडे वैक्सीनेशन के सर्टिफिकेट आते आरटीपीसीआर का टैसट ये 4 डॉक्यूमेंट दोस्तों श्री करतारपुर साहब विजिट करने वास्ते। तो दोस्तों हूँ गल करते हैं जी कि फीस किन्नी पे होंगी है तो कितने आप फीस पे करनी है। दोस्तों $20 जो पाकिस्तान सरकार ने इसकी चार्जस रखे है जी फीस एंट्री फीस जो श्री करतारपुर साहब कोरीडोरस की $20 लेंदे है जी। तो इंडियन इमीग्रेशन टर्मीनल एंटर करके पार करके अगे जाके जो अपना पाकिस्तान का टर्मीनल आता तो उत्थे अपन $20 जेडे पे करने पैंदे है जी। वो वास्ते दोस्तों $20 तुसी इंडिया वालों लैके जाओ तो ज़्यादा बेनीफिट है जी क्योंकि उत्थे जाके भी वैसे चेंज हो जाते हैं लेकिन जिदा असी जो गए 1500-1550 रुपए के $20 अपन इतने US के मिल गए थे जो आप पाकिस्तान वाली साइड गए तो उत्थे लेके लगाया 1950 रुपए के $20 उत्थे मिलते पे सी। उत्थे जिहड़ी इंडिया की करंसी आ पाकिस्तान में जाके डबल या 1.5 गुना हो जाती है जी इस करके उत्थे जाके जिहड़े $20 आ जी वो महंगे मिलते हैं 300-400 रुपया का फर्क पै जाता। इस करके दोस्तों मैं सुजैसट करदा कि इंडिया वालों ही $20 अपने नाल लैके जाओ कैरी करो। तो उतो बाद दोस्तों तुसीं अगर उत्थे शॉपिंग करना चाहो तो उत्थे इंडिया के रुपये भी मिल चलते हैं जी तो पाकिस्तान के तुसीं कन्वर्ट करवा के भी रख सकते हो। कोई भी तुसीं चीज़ मार्केट में लैन जाओगे तो उन्होंने तुहानू 2 रेट पहले ही दस देने हैं एक इंडिया के पैसों का होगा तो एक पाकिस्तान के पैसों का होगा। जे पाकिस्तान के 500 तो इंडिया के 250 जे इंडिया के 500 तो पाकिस्तान के 1000 डबल रेट वो दसते हैं जी हर चीज़ का। इस करके आप इंडिया के रुपया नाल भी उत्थे शॉपिंग कर सकते हैं जी ये कोई प्रॉब्लम नहीं हैगी। तो दोस्तों एक जी होर मेन जी चीज़ है तो 4 बजे तक उत्थे रह सकते हो इस करके दोस्तों पहला इतों टाइम नाल तुरो जी 6-7 बजे तुसी दोस्तों जी इंडियन टर्मीनल वो बार एंट्रेंस के बाद पहुँच जाओ कोरीडोरस के जो 8 बजे लग सके तुम एंट्री मिल जाए तो तुम सारा दिन वधिया उत्थे दर्शन करके एक्सप्लोर कर सको वधिया तरीके। साड़ी वारी दोस्तों काफ़ी टाइम जिहड़ा एंट्रेंस के बाहर वेस्ट हो गया क्योंकि उत्थे कोई प्रॉब्लम चलती पई सी 4-5 घंटे सानू वेस्ट हो गए 12-1 बजे सानू एंट्री मिली तो साडा अद्धा दिन वैसे ही लंघ गया। तो इस करके दोस्तों काफ़ी कुछ नहीं एक्सप्लोर कर सके असी एंट्री वाले। दोस्तों इमीग्रेशन जिदा अपने हर एयरपोर्ट पर इमीग्रेशन वाले काम करते उदा ही इतने इमीग्रेशन वाले ताड़ी चैकिंग वगैरह करते हैं जी इस करके कोई हथियार कोई नशा वगैरह नाल ना लैके जाया जाए उत्थे प्रॉब्लम हो सकती है जी क्योंकि कस्टम वाले सॉरी CID वाले इंटैलीजेंस वाले हर जगह उत्थे घूमते पे है जी। जिन्ना भी मेरे दोस्तों ने श्री करतारपुर साहब पाकिस्तान विजिट करना जी ये 4 मेन डॉक्यूमेंट लैके जाओ तो $20 जेडे आ इंडिया की तरफों ही लैके जाओ ताकि तुहानू उत्थे समा बर्बाद ना हो तो ज़्यादा तो ज़्यादा टाइम उत्थे अंदर एक्सप्लोर कर सको दर्शन कर सको वधिया तरीके नाल अपना इंजॉय कर सको। तो दोस्तों ये सी अज्ज दी वीडियो ते
मिलते हैं जी अगली वीडियो दे विच। वीडियो नू लाइक करो, शेयर करो ते कमेंट जरूर करके दसो जी कि वीडियो तुहानू किदां दी लगी। तो चैनल नू सपोर्ट जरूर करो जी दोस्तों, अपने दोस्तों मित्रां नाल शेयर करो ते सबसक्राइब जरूर करो जी वीडियो देख के। तुहाडा बहुत बहुत धन्यवाद जी दोस्तों, थैंक यू वेरी मच, सत श्री अकाल जी।